अस्सलाम वालेकुम। किसी भी मोटरसाइकिल का आप कैसे पता कर सकते हैं ये किस बंदे का है, किसके नाम पे है और इस वक्त कहाँ पे जा रहा है। आप यहाँ पे चेक करें, सारे सूबे आपके सामने आ चुके हैं, पंजाब सिंध केपी के। आप यहाँ पे चेक करें पंजाब। अब आप यहाँ पे ये बताएं उस मोटरसाइकिल का या गाड़ी का नंबर क्या है। आप यहाँ पे ऐसे नंबर लिखें, नंबर लिखने के बाद यहाँ पे सर्च करें, उस मोटरसाइकिल की पूरी लोकेशन, पूरी कापी आपके पास ओपन हो जाएगी। आप इस एप्लीकेशन को कहाँ से डाउनलोड करेंगे, सिंपली आप ऐसे करें, क्रोम ब्राउज़र को ओपन करें एंड यहाँ पे आकर सेम यहाँ पे सर्च करें स्काई टेक टिप्स, इकट्ठा करके लिखें जैसे मैंने यहाँ पे लिखा। यहाँ पे क्लिक करें पहले वाले पे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने सारी एप्लीकेशन का लिंक आ जाएगा। आप यहाँ पे किसी भी एप्लीकेशन को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।